शाम को चाय के साथ खाने का कुछ ना कुछ मन ज़रूर करता है। लगता है क्या खाएं क्या खाएं। चलिए बहुत ही मस्त चीज़ बनाते हैं जो खूब चटपटी और खूब मज़ेदार है। करना क्या है ना, ब्रेड लेनी है और उसको ब्लेंड कर लेना है। उसके बाद आपको लेना है कैरेट, कैप्सिकम, अनियन और साथ में मैंने यहाँ पे जिंजर और चिली भी लिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे बॉइल्ड वाले आलू लिए हैं, साथ में चिली फ्लेक्स, यहाँ पे थोड़ा सा मैंने नमक डाला है और ब्लैक पेपर। और उसके साथ साथ जो मैंने भी यहाँ पे ब्रेड जो थी ना उसको पूरा पीस दिया था ना, वही डाल दिया है। इसका अच्छे से डो बना देंगे और उसके बाद इसके लड्डू पेड़े बना देंगे, मतलब गोल गोल बना देंगे। और अब इसे हम तल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है जो कि मीडियम गर्म है और इसको तलने डाल दिया है। फ्लेम को आप मीडियम ही रखिएगा और जैसे ही ये पक जाए बस इसे निकाल लो और इसको अच्छे से ना किसके साथ खाओगे, सॉस के साथ या चटनी के साथ, और मज़े से खाओ यार। और है ही क्या दुनिया में, कुछ नहीं है।